This is Akansha Rosie and welcome back to my channel. आज हम शारंगधर संहिता के मध्यम खंड के दूसरे अध्याय श्लोक नंबर 159 से 160 में मेंशन एक ऐसे ड्रिंक के बारे में बात करेंगे which will not only help you to improve your immunity but अगर आपको ब्लीडिंग, कफिंग या फिर कॉन्स्टिपेशन जैसी कोई भी प्रॉब्लम है तो ये उसको शांत करने में हेल्प करेगा. Before knowing the details of this drink, अगर हमें इस ड्रिंक के प्रॉपर बेनिफिट्स चाहिए तो हमें ये जानना बहुत जरूरी है कि किस सीजन में कौन सा दोष और दिन के किस टाइम पे कौन सा दोष यानी वात पित्त और कफ में से कौन सा दोष प्रकोपित होता है. सबसे पहले बात करते हैं ऋतुओं की यानी सीजन्स की. तो कुल 6 ऋतुएं होती हैं: शिशिर, वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद और हेमंत, जिसमें हेमंत और शिशिर ऋतु में संचित कफ वसंत ऋतु में प्रकोपित होता है. ग्रीष्म ऋतु में संचित वात वर्षा ऋतु में प्रकोपित होता है और वर्षा ऋतु में संचित पित्त शरद ऋतु में प्रकोपित होता है. पर्टिकुलर सीजन में एक पर्टिकुलर दोष के इंक्रीज होने यानी प्रकोपित होने का रीजन यही है कि उन दोनों का जो नेचर है, स्वभाव है, गुण है, वो सेम है. फॉर एग्जाम्पल, हेमंत और शिशिर ऋतुएं ठंडी ऋतुएं होती हैं. कफ का जो गुण होता है वो भी शीत होता है. उस टाइम हम खाते पीते भी ऐसा ही है जो हमारे अंदर कफ दोष को बढ़ाता है. अब ये कफ दोष संचित हो गया यानी कलेक्ट हो गया हमारी बॉडी में. अब क्या होगा, जब वसंत ऋतु आएगी तो इस टाइम क्या होता है, ठंडी जा रही होती है और गर्मी आ रही होती है. ठीक है, तो इस टाइम क्या हो रहा है, आपके अंदर जो कफ है वो पिघल रहा होता है. अब जो है वो डिजीज पैदा करेगा. अगर आपने मेरी एक्सप्लेनेशन ऑफ त्रिदोषा वीडियोस देखी हैं तो आपको ये चीज बहुत इजीली समझ में आ जाएगी. लेकिन अगर आपने अभी तक वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो द लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन. प्लीज जाकर देखिए, आपको ये चीजें बहुत इजीली समझ में आ जाएंगी. नाउ कमिंग ऑन अ पर्टिकुलर डे, कि एक दिन में एक रात्रि में कब कौन सा दोष प्रकोपित होता है, तो इसका भी कॉन्सेप्ट सेम टू सेम ऋतुओं की ही तरह है कि जैसा स्वभाव उस हिसाब से वो दोष प्रकोपित हो जाता है यानी इंक्रीज हो जाता है, अपनी पीक पे होता है. तो अगर हम पूरे दिन की बात करें तो सबसे पहले सुबह के टाइम कफ प्रकोपित रहता है, दोपहर के टाइम पित्त प्रकोपित रहता है और रात के टाइम वात प्रकोपित रहता है. और जब हम दिन और रात की बात करते हैं तो हमें ये एक साइकिल की तरह दिखता है और एक पर्टिकुलर टाइम रेंज में एक पर्टिकुलर दोष अपनी पीक पर होता है. जैसे 6 AM to 10 AM कफ प्रकोपित रहता है, 10 AM to 2 PM पित्त प्रकोपित रहता है, 2 PM to 6 PM वात प्रकोपित रहता है और फिर से 6 PM से 10 PM तक कफ प्रकोपित रहता है और 10 PM से 2 AM तक पित्त प्रकोपित रहता है और 2 AM से 6 AM तक वात प्रकोपित रहता है. एंड दिस साइकिल कंटिन्यूज टू द नेक्स्ट डे. अब जानते हैं इस ड्रिंक के बारे में जिसका नाम है उष्णोदक. उष्ण यानी गर्म, उदक यानी पानी. अब आप सोच रहे होगे इसमें क्या नया है, ये तो हम सब पीते ही हैं और अभी तो कोरोना का टाइम है. इट इज वन ऑफ द बेस्ट रेमेडीज टू फाइट अगेंस्ट कोरोना. बट शायद आप उसे उस तरीके से नहीं यूज कर रहे हो जैसे इसे एग्जैक्टली यूज करते हैं. गर्म पानी तो बहुत लोग पीते हैं बहुत सारी डिजीजेस के लिए, स्पेशली कफ के लिए ज्यादा लोग यूज करते हैं, पर कहते हैं ज्यादा असर नहीं हुआ क्योंकि आप उसको उस तरीके से नहीं यूज करते हो जैसे ये उष्णोदक बताया गया है. तो आइए शारंगधर संहिता के अनुसार जानते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं और इसका प्रयोग कैसे और कब करते हैं. शारंगधर संहिता के अनुसार एक पैन में जितना पानी लिया गया है उसका 1/8 पार्ट, 1/4 पार्ट या फिर हाफ पार्ट जब शेष रह जाए यानी बच जाए बॉईल करने के बाद, वो आपका उष्णोदक है. यानी अगर आपने 8 ग्लासेस ऑफ वाटर बॉईल किए हैं तो उसमें से 4 ग्लासेस ऑफ वाटर या फिर 2 ग्लासेस ऑफ वाटर या फिर 1 ग्लास ऑफ वाटर विच इज बेस्ट अगर बच जाए तो वो आपका उष्णोदक है. उष्णोदक बनने के बाद आप इसे सूती कपड़े से फिल्टर करके ही यूज करें, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको दिखाया था. नाउ हाउ टू यूज दिस वाटर. अगर आप रात में 10 बजे से पहले या 10 बजे तक सो जाते हैं तो आप इसे रात में धीरे धीरे गर्म ही पी लें, नहीं तो आप इसे सुबह 10 बजे से पहले पी लीजिए.
याद रखिए इसे गर्म ही पीना है। Now what are the indications of this drink? जैसा कि मैंने जिक्र किया 10 बजे का, अगर आपने पूरी वीडियो देखी है तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि उस टाइम कफ प्रकोपित रहता है। तो ये सबसे पहले आपके अंदर जो कफ प्रकोपित है उसको कम करेगा, यानी ये कफ हर है। The second fact is it purifies your urine. And the third thing that it improves your digestion. आपकी अग्नि को प्रदीप्त करता है। अगर आपको जुकाम, खांसी, फीवर या फिर ब्रीदिंग की कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इसे जरूर ट्राई करिए। साथ ही अगर आपको कॉन्स्टिपेशन है तो दिस इज द बेस्ट रेमेडी फॉर कॉन्स्टिपेशन। और अगर आपको रूमेटॉइड आर्थराइटिस जैसी यानी कि आम वात की कोई प्रॉब्लम है तो ये आपको जरूर आराम देगी। तो प्लीज इस रेमेडी को जरूर ट्राई करिएगा। आई होप कि आप लोग आज से ही ये रेमेडी अपनाना शुरू कर देंगे। एंड अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी, यूजफुल लगी तो प्लीज शेयर करिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये जानकारी पहुंचाइएगा। एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग इट टिल नाउ।